اسی طرح سے ہم نے اخبارات میں یہ نیوز پڑھی تھی کہ غازی آباد کے کسی ایریے سے ایک چھکا بھی الیکشن لڑا ہے. اگر چھکے بھی الیکشن لڑ رہے ہوں تو ان کے کیا پرابلمز ہوں گے, کیوں الیکشن لڑ رہے ہیں؟ یہ خاکہ میں اور شمع سلطان آپ کو سنا رہے ہیں. چھکا جو الیکشن میں کھڑا ہے کینویسنگ کے لیے نکلا ہے, ایک خاتون سے ملاقات ہوتی ہے, کیا بات چیت ہوتی ہے دیکھیے. آداب میم صاحب. آداب. آداب آپ کے. میرے کچھ اور ڈالنا رہتا. کیا ڈالنا؟ اور ڈالنا میرے پہ. اور ڈالنا؟ ہاں, تم کو میری جان کی قسم. لیکن یہ چھکوں کو کیا منہ سنبھال کا بات کرو. منہ سنبھال کا بات کرو. کیوں یہ چھکے کی کے نہیں بولنا ہمارے کو, تم سے ہم کمیٹ ہے. تم تو نہلے دہلے ہیں نا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, لیکن آپ کو ایسی کیا تکلیف ہے جو آپ الیکشن میں کھڑے ہیں؟ ہمارے کو کیا تکلیف ہے, ان کے مردے نکلو. کیوں سڑک سے گئے تو ہمارے اچھے نام ہے, ناموں سے تک نہیں پکار رہے ہمارے کو, نمبروں سے پکار رہے. چھکا جا رہا دیکھو, اچھا جا رہا دیکھو, کب تک یہ بہت ہو گیا, بہت ہو گیا ہمارے کو. ہمارے کو بھی جینے کا حق ہے دنیا. ہاں ہاں, تو آپ اس لیے الیکشن میں کھڑے ہیں؟ ہاں, ہم کیا کھڑے رہو تو کھڑے رہتے, بیٹھو بول تو بیٹھے. ہمارے دنیا کے نرالے لوگ ہیں ہم لوگ. لیکن ایسی آپ کو کیا مصیبت ہے؟ ہمارے کو دنیا کے مصیبت ہے, ہمارے اچھے خاصے ناموں کو نمبروں میں بدلنا تھی پبلک. نہیں نہیں, یہ سب تکلیف کیوں؟ ویسے بھی تم لوگ کی میجورٹی ہے کتنی؟ ہم لوگ کی میجورٹی ہے کتنی؟ میں ایسا مٹک نہیں بول کے بول رہا ہوں کیا؟ سیویل میں بہت ہے, نہیں پہچانے جاتے ہیں, کیا لگا؟ ٹھیک ہے, آپ کو کیا تکلیف ہے؟ کیا بولے؟ آپ کو کیا تکلیف ہے؟ ہمارے کو بہت تکلیف ہے. پھر بھی دنیا کے تکلیف ہے ہمارے کو. بسوں کے میں جا کو بیٹھو, لیڈیز کی سیٹ الگ, جینٹس کی الگ. کیا انجن پہ جا کو بیٹھنا؟ ہمارے کو بھی الگ سیٹا ہونا. اچھا, ہمارے کو حق ہے جینے کا. ہاں ہاں, بہت منمانیاں کر لیے تم لوگ آپ تک. اور کہاں جگہ سینما کو گئے تو بھی ویسی جن کی لائن الگ ان کی لائن الگ, ہماری بھی بیچ میں لائن ہونا. ہمارا تعلق سینٹر سے ہے, سمجھے؟ ٹھیک ہے, بہت ہو گیا. اب اس کے بعد آپ بولیں گے کہ ہم کو ٹرین میں بھی ایک ڈبہ چاہیے. کیا ٹرین میں بھی ایک ڈبہ چاہیے؟ ہاں, وہ ٹرین والے کو اپلیکیشن ڈال کو رکھے تھے ہم. ہاں, جیسا لیڈیز کو ڈبہ الگ دے دیتے ہمارے کو بھی دے. بولے تو انہیں کیا جواب دے رہا معلوم؟ کیا جواب دیا؟ اس کا مرغا نکلو, بول رہا ہے تم کو ڈبے ہے, تمہارے کو ڈبہ کا ہی. کب تک آ کر یہ؟ بہت ہو گیا, بہت ہو گیا. ٹھیک ہے, سینے میں دم نہیں ہے. اگر آپ الیکشن جیت گئے تو سب سے پہلے کیا چیز سستی کریں گے؟ سب سے پہلے ڈھولک سستا کریں گے. ڈھولک سستا ہونے سے جنتا کا کیا فائدہ؟ ہاں, ہماری میجورٹی میں اضافہ ہوتا نا. دادا تم لوگ کتنے ہے, کتنے ہے, کتنے ہے, دیکھو پول کی پول پڑھاتے سب. اچھا اچھا, بس تم کو میری جان کی قسم میرے کو چوکا. ہاں ہاں ٹھیک ہے, آپ کا نام کیا ہے؟ ہمارا نام درسا بخبریا بیگم. آپ کا سورا بیگم گلے گلاؤں میں چلے نار کلی پھولوں میں لی ہیرم دلے خان دل دارا ماچ میں جانا بیگم میں بس بس سولہ میں رہو. بہت اچھا نام ہے. پسند آیا؟ بہت پسند آیا. پسند آیا؟ بہت پسند. تمہارے مرض کو رکھ لے بولو. ارے میں دوسرا نام رکھ لیتے. کوئی نام بھی ایسے بدل سکتا ہے؟ ہاں, لوگ آپ پارٹیاں بدلتے, ہم نام نہیں بدل سکتے کیا؟ ٹھیک ہے, میں آپ سے کچھ پرسنل سوال کر سکتی ہوں؟ فون سے بھی نل کا کرو, نلوں میں پانی کا ہے. اچھا اچھا, آپ کی شادی ہوئی؟ ارے اس میں شرمانے کی کیا بات ہے؟ یہ مذاق نہیں کرنا پڑے. نہیں نہیں, اچھی بات کرتے کرتے. ارے بولیے, آپ کی شادی ہوئی؟ نہیں نہیں کرنا پڑا ایسے باتوں. دیکھو جنتا کو حق ہے, فتانوں کے پاس, وہ جو چاہے وہ پوچھ سکتی ہے. آپ کو بتانا پڑے گا. نہیں میں اس کا جواب نہیں دے سکتا. نہیں نہیں, آپ کو بولنا پڑے گا. ہماری پارٹی راجدھانی کے پسندیدہ سے ہم لوگوں کو. اچھا اچھا, کوئی دوسرے بات پوچھا؟ ہاں ہاں ٹھیک ہے,
अच्छी बात कर सकते इधर उधर से। अच्छा अच्छा, लेकिन वो तो सब ठीक है, ये आपकी बिल्डिंग क्यों हिल रही? अब तो बिल्डिंग यहाँ हल रही, जहाँ तो पार्लियामेंट को हलाना है। अब एक बात और तो डाले तुम। ठीक है, हम आपको वोट एक ही शर्त में देंगे। क्या शर्त है? मेरे पति फुटबॉल प्लेयर है। तुम्हारे पति फुटबॉल प्लेयर है? हाँ, उनको कोई अच्छी टीम में चांस दिलाओ। हाँ हाँ, हम तुमको वोट देंगे। तुम्हारे पति को फुटबॉल न को खेला बोलो। क्यों? गिल्ली डंडा खेला बोलो। अरे क्या छोटे बच्चे हैं? फुटबॉल बहुत गरीबों का खेल हो गया है। कैसे? बहुत गरीब। परसों मैच देखो चलो बोल को मेरे को बताए तो रोना आ गया। अपने मुल्क में कितनी गरीबी हो गई है। क्यों? पहनने को कपड़े तक नहीं, चड्डियां बनियनों को खेल रहे थे। वो खेल वैसे ही है, चड्डी बनियन पर ही खेला जाता नहीं, है। मेरे दौर में सूटों को खेलना था बाबल में। और मेरे को रोना आया था, देखो गरीबी की इंतहा हो गई है। और किस लिए? इधर आठ दस लोग उधर आठ दस लोग एक गोले को लड़ ले रहे। उन्हें लात मारा तो उन्हें लात मार रहा, उन्हें लात मारा तो मैं सबको एक एक अलग अलग दिलाए थे उनको। बस तुम मेरे को और डालने के। बस क्या तुम्हारा दिमाग खराब हो गया? दिमाग का खराब है ना तुम्हारा होगा। जाइए बाबा। बाबा? हम बाबा है। अच्छा बीबी? हम बीबी है ना, हम बाबा है ना बीबी बेबे। जाइए, हम आपको वोट वोट नहीं देंगे। वादा करना पड़ेगा। चल जा। हाँ चल जा, मुंह संभाल को बात करा। मेरी हाय है नहीं है, मेरा गुस्सा बहुत खराब है। बद्दुआ आ जाएंगे, तुम्हारा मर्द भी मेरे तरीका हो जाएगा। एक किस्सा का हम आपको सुनाने के लिए जा रहे हैं। कुछ अर्सा पहले ही इलेक्शन हुए हैं। इलेक्शन के दौरान भी बड़े अच्छे लतीफे होते हैं, बड़ी अच्छी हंसने हंसानी की बातें होती हैं। तो इलेक्शन का पीरियड चल रहा है, एक साहब इलेक्शन में खड़े हुए हैं, तो उनका पीए एक आदमी से मिलकर अपने लीडर साहब की तारीफ करता है। किस अंदाज से देखिए। हमारे भैया नमस्ते। नमस्ते नमस्ते, क्या बात है? ये जो मेरे पीछे आ रहे हैं अपने बस्ती के सोशल वर्कर हैं, बड़े अच्छे आदमी हैं। अच्छे आदमी है? सूरत काली दीली, क्या अच्छे आदमी है, मैं तो कभी देखा भी नहीं। अब मैं इनकी क्या तारीफ करूँ, ये अब की बार इलेक्शन लड़ रहे हैं, अब की बार आप इन्हें ही वोट डालिए। लेकिन मैं इनको जानता ही नहीं। अरे जानने पहचानने की क्या बात है, अब मैं इनकी क्या तारीफ करूँ। ये समझ लीजिए कि ये फूल है तो हम इसकी खुशबू है, ये दरिया है तो हम इसकी लहरें हैं, ये सूरज है तो हम इसकी किरणें हैं। सब समझ गया जी। क्या समझे भैया? ये देव है तुम उसके चमचे हैं। चलो इसी तरह से एक मकाम पर एक लीडर साहब तकरीर कर रहे थे, इत्तेफाक से लाउड स्पीकर खराब हो गया, काम नहीं कर रहा था, माइक खुल रहा बंद हो रहा, तो हजारों लोग सामने बैठे हुए हैं, ये लीडर साहब की स्पीच कैसे सुनाई देती है। माइक खुल रहा बंद हो रहा, लाउड स्पीकर काम कर रहा नहीं कर रहा, अनाउंसमेंट हुआ। बहनों और भाइयों, आपकी सेवा में भाषण देने के लिए आ रहे हैं आपके चहेते नेता मिस्टर ए टू जेड। आप तमाम लोग जानते हैं आज सारे हिंदुस्तान में कोई तरीका है, आप यकीन जानिए इससे पहले भी शराफत है, मगर फिर भी मैं आप लोगों से करके रहूंगा। क्या करके रहता है? क्या इसी तरह से एक लीडर साहब जिस मकाम पर तकरीर कर रहे थे, मच्छर बहुत फिर रहे थे वहां पर, मुंह में घुस जा रहे, कपड़ों में घुस जा रहे, तो मच्छरों को कंट्रोल करते हुए ये अपनी स्पीच जारी रखते हैं। बहनों और भाइयों, आ रहे हैं आपके सामने कुछ ख्याल रखने के लिए मिस्टर एबीसीडी। हाँ तो भाइयों, इलेक्शन आ गया, मैं भी आ गया। आप लोगों ने देखा, जब जब भी मैंने आप लोगों की सेवा की है तो आप लोग आकर मुझे आह करके चले जाते हैं, मुझे बड़ी खुशी होती है।
पिछली बार जब मैं इलेक्शन में ठहरा था, बस्ती के बहुत सारे लोग आकर मुझे आह करके चले गए। पार्लियामेंट में मैं पहुंचा, मैंने पार्लियामेंट में स्पीच दी, वहां के तमाम मेंबर उठकर मुझे आह करने लगे। फिर मैं प्रधानमंत्री से मिला, वो कहने लगे कि रोजाना जनता तुम पर आह कर रही होगी। मैंने कहा हाँ कर रही है। तो भाइयों, अब की बार जब मैं इलेक्शन में ठहरा हूं, आप तमाम से ये विनती है, अपने घर वालों के साथ आकर मुझे आह मेहरबानी होंगी। अरे क्या गलत तरीका है जी, क्या ये इतना खर्चा कर लेते तुम? कौन है बाबा आप? एक मिनट हटो, अरे क्या देख रहा है जरा घर में घुस के? ए पैसे गिर गए भाई, पैसे गिर गए। कहाँ गिर गए? वो अपने मोरंजिया मार्केट में। हाँ वहाँ गिर। तो यहाँ क्या कर रहे हो? अंधेरा हो गया, उजाले में ढूंढ रहा हूँ। मार के मुंह फोटा लो। विमान से गिर गए भाई, अभी ठंड बोल के आवाज आई। कितने पैसे गिरे? 100 की नोट थी। अरे विमान, 100 की नोट की आवाज आती है? वो क्या है कि मगर ये क्या खर्चा कर ले रहे तुम? अखबार में दे रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, 10 पैसे का पोस्ट कार्ड दे दे तो मैं खुद नहीं आ जाता। अरे हेलो चाटो, क्या है ये चाटो जी? क्या है रे खटा खटा पैसे? रिश्ते का क्या रिश्ता पक्का? बाप की जागीर, रिश्ते का जो खिला को हिस्सा लगाते। चाटो खत्म हुए तक देखो चीजा, ये बेकार के खर्चे में नको जाओ। आए कौन बाबा आप? खुल है घर में घुस गए, अभी बाप की जागीर तन रहे आगे। देखो चीजा, हमको कौन ने पहचानता? बहुत बड़ा खानदान से है। कौन सा खानदान है बाबा? मैंने पहचान तो आप। बहुत बड़ा खानदान आकर ऐसा कितना बड़ा, कम करो। मजलू साहब का नाम सुने? हाँ। वो हमारे परदादा थे। मजलू साहब आपके परदादा? हाँ। तो फिर लैला आपकी दादी हुई? हाँ। आप कैसे नहीं होती, मुमानी होती क्या? कपड़े फाड़ गए। अरे वो मजलू उसकी बात ना करते तुम। अरे उन्हें कपड़े फाड़ ले, वो जंगल में पुकारा कर लेते फिरता था ना। दिमाग खराब होगा क्या? कपड़े फाड़ के नहीं फिरते थे, उन्होंने तो नए नए सूटा पहन के फिरते थे। लैला बहुत सियानी थी, कपड़े उतार के बेच के खाती थी। बहुत बड़े आदमी, हमारे कारोबार में बहुत जबरदस्त है। क्या कारोबार है बाबा आपके? खानदानी कारोबार है, मोहब्बत करना। नया कारखाना दिख रहा है? बिल्कुल। कहाँ खोलेगी? खोले क्या, हमारे परदादा से होते आ रहा। अब देखो मजलू साहब भी मोहब्बत लैला से। हाँ सही बात है। हमारे ताया को पसंद थे। तारीखी वाकया है, कौन है ताया आपके? हेलो दुनिया पसंद थी, उनको सुनने पसंद थे। नहीं अरे उन्हें जानवरों से मोहब्बत करते, वो उन्हें नंगे पत्ते लगा ले वो फिरता तो। कौन? टार्जन। हाँ फिर ताया होना खास हमारे। अरे वो जंगल में पुकार दो फिरता तो। हाँ उन्हें वो ओए ओए क्या है मालूम? क्लासिकल गीत हो। तुम नहीं समझ सकते, तुम्हारी उम्र में ये चीज आई भी नहीं होगी। नहीं सही भी नहीं आएंगे, वो जंगल का आदमी हमारे को कहाँ समझ जाएगा। वो सर छोड़ो, बच्ची कहाँ बुला लो जरा देख लेता। बच्ची कहाँ है? रिश्ते का चार बाप का माल समझ के खाए। अरे चलो बाबू, ये शराब पीना अच्छा नहीं, ये हालत तो तुम्हें कौन बैठी देता? क्यों क्या हुआ, शराब पीने से क्या नुकसान? अरे मियां ये किताब में देखो, शराब पीने से फेफड़े खराब हो जाते, शराब पीने से हथनिया गल जाते, शराब पीने से आदमी सड़ जाता, शराब पीने से बहुत सारे बीमारियां पैदा होते। ये पेपर में है? आओ छोड़ देता। सही छोड़ देते आप? बिल्कुल छोड़ देते। शराब पीना छोड़ देते? नहीं ऐसे पेपर आप पढ़ना छोड़ देता हूँ। बच्ची को बुला लो भाई। बच्ची को बुला लो। चल आप सर मार के मुंह को डालू। अरे मेरी बीवी है ये। बीवी है? मैं फकीर नहीं है समझा। सासुमा है मेरी। सासुमा रिश्ते का नया दामाद है जी। चाटो रिश्ता फटा।
बैठा नहीं जाते, बच्ची को देख के जाते। देखो बाबा, हमारे खानदान में बच्ची को नहीं बताते। बच्ची को बताना गुनाह है। कैसा नहीं बताते? बात शादी हुए थे, नहीं बताते। तो उसकी फोटो तो भी बताओ। अरे तो बच्ची की फोटो कहाँ थी? अरे वो मैगजीन दो भाई, उसमें फोटो है। हाँ वो जबरदस्त है। क्या है उस्ताद, तुम खाते रहो, तुम्हारा वलीमा नहीं हुआ क्या? आए थे ना तुम, पूछा अच्छा खाना बहुत बेहतरीन। अरे बच्ची की फोटो मंगाओ भाई। अरे ठहरो जी, बच्ची की फोटो कहाँ है? ये तो घर देखी है ना। अरे उन्हें कोसा जानवर है। ये देखो बाबा, ये बच्ची की फोटो। वाह, रंग बहुत गोरा है मगर काना अजीब किस्म के। वाह वाह, बहुत खूबसूरत है। पूरी बात पे नहीं देखो।